नमस्कार मित्रों, आरोग्य जीवन यात्रा में आप सबका स्वागत है। मैं नेचुरोपैथ डॉक्टर राजेश पटेल, योगा मास्टर हूँ, सिविल इंजीनियर हूँ, नेचुरोपैथ डॉक्टर हूँ और थोड़ा न्यूट्रिशन का भी अभ्यास किया है मैंने। हम यहाँ नेचुरल डाइट यानी कि योगाहार, योग शास्त्रों ने जो हमें सिखाई है बातें, उसी को ध्यान में रख के शरीर को कैसे संभाला जाए, जीवन को कैसे अच्छी तरह जिया जाए, हमारी जीवन यात्रा कैसे सुखरूप हो, उसके ऊपर हम बातें करते हैं। शरीर के साथ जीवन की भी बातें करते रहते हैं। तो शरीर में आहार का इंजीनियरिंग समझ लेना है और जीवन में जीवन के उद्देश्य समझ लेना है। आप दोनों पे ध्यान रखिए तो आपका आरोग्य और आपकी जीवन यात्रा दोनों अच्छी रहेगी। तो आहार का इंजीनियरिंग में क्या है? तो शरीर को सफाई हर रोज करते रहो, शरीर को सही खुराक दिया करो, सर्विस होती रहनी चाहिए शरीर की। तो शरीर में एक आंतों में गंदगी होती है। आंतों दो प्रकार की होती है, एक बड़ी छोटी। तो ये दोनों आंतों में गंदगी इकट्ठा नहीं होनी चाहिए। आप जो खुराक खाते हो खून में जाता है, तो आपके खून में कचरा इकट्ठा नहीं होना चाहिए और खून में इकट्ठा हुआ कचरा आपके शरीर के ऑर्गेन तक जाता है, तो ऑर्गेन में कचरा इकट्ठा नहीं होना चाहिए। तो ये चारों जगह का कचरा निकाल दो, शरीर में समस्या खत्म हो जाएगी। कचरा इकट्ठा होने नहीं दो, कचरा निकालो और नया होने न दो, ये ध्यान रखना है। अच्छा, मेंटेनेंस के लिए शरीर को सही खुराक चाहिए। आपके पास मजदूरी करानी है शरीर के पास, तो ताकत वाला खुराक चाहिए। शरीर काम करेगा तो रिपेयरिंग मांगेगा, तो रिपेयरिंग के लिए न्यूट्रिशन चाहिए। तो सही पोषक तत्व कहाँ से ज्यादा मिलेंगे वो ध्यान में रखो। और पोषक तत्व यानी कि रिपेयरिंग का सामान तो दे दोगे शरीर को, लेकिन उसको ठिकाने लगाने वाले कारीगर भी चाहिए। तो आपको ये सारी छोटी छोटी बातें ध्यान में रखनी है। कौन सा खुराक क्या देता है, आपके शरीर में जाके क्या कम करता है, वो ध्यान में रखो। और आपके डाइट में यही बातें ध्यान रख के डाइट करो। शरीर में समस्या आएगी ही नहीं, आई है तो अपने आप बाहर निकल जाएगी। आपको हमारी ये बातें अच्छी लगती है तो खास मैं विनती करता हूँ, आप दूसरे लोगों को, हाँ, सिर्फ ऐसी सीधी बातें मत कीजिए कि ये करने से हो जाता है, ये करने से हो जाता है। उनको पहले माइंड क्लियर करने के लिए हमारी योगाहार की यूट्यूब चैनल पे योगाहार का जो पूरा कोर्स है, वो कोर्स के सारे वीडियो एक बार देखने के लिए रिक्वेस्ट कीजिए। तो वो एक बार वो देख लेंगे तो फिर वो सही रास्ते पे आ पाएंगे। सीधा बोल देने से ऐसे होने वाला नहीं है। प्रश्न एक है, लिखा है, હું સવા વર્ષથી એનડીએસ ફોલો કરું છું, મને 20 દિવસથી ખાંસી થોડી થઈ છે અને કફ થયો છે, મને માર્ગદર્શન આપો। तो ये सवा साल से एनडीएस कर रहे हैं और उनको 20 दिन से खांसी और कफ हुआ है। तो कफ खांसी क्यों होती है पहले तो ये समझना है। कौन से खुराकें बढ़ाते हैं, तो छोटी बातें समझना है। अच्छा, आपको कफ दो प्रकार का होता है। पहले गीला वाला होता है, वेट कफ होता है। हाँ, एलर्जी की तरह नाक में से पानी आना, गले में कफ इकट्ठा हो जाना, नाक में कफ इकट्ठा हो जाना। अच्छा, वो ज्यादा टाइम रहता है तो फिर वो सूख जाता है, तो ड्राई कफ हो जाता है, फिर वो खांसी में कन्वर्ट हो जाता है। शुरू में सर्दी होती है, फिर खांसी होती है, खांसी में फिर सूख गया होता है कफ, फिर वो लंबा चलता है तो ब्रोंकाइटिस हो जाता है और न्यूमोनिया तक हो जाता है, तो आपके फेफड़ों तक वो पहुंच जाता है। फिर फेफड़ों में पानी इकट्ठा होने लगता है और ज्यादा समस्या में न्यूमोनिया तक चले जाते हैं। तो शुरू में आपको सिम्टम्स दिखने शुरू होते हैं, फिर आप इसमें ध्यान नहीं रखते हो तो वो आगे उसका स्टेज बढ़ता जाता है और न्यूमोनिया तक चला जाता है। तो शुरू में यहाँ था, फिर गले में आया, फिर यहाँ आपकी श्वास नली में आया और फेफड़े तक पहुंच जाता है। तो आप इनिशियल स्टेज से ही उसको कंट्रोल करो। तो जैसे आपके शरीर में कफ बढ़ते हैं, यानी कि सर्दी के वायरस बढ़ते हैं,
आपको सिम्टम्स आ जाता है, शरीर में सिग्नल आ जाता है, थोड़ा सा गला पकड़ा है या नाक बंद हो गया है, ऐसा कुछ भी है तो आपको अलर्ट हो जाना है। तो पहले तो वायरस बढ़ते क्यों है? तो हम जो खाना खाते हैं वो खुराक खून में जाता है, और खून में जब कचरा बढ़ता है तभी सारे प्रकार के वायरस बढ़ते हैं, चाहे कफ वाले हो, चाहे बुखार वाले हो, हाँ किसी भी फीवर के हो या कुछ भी हो, डेंगू चिकनगुनिया जो भी हो, तो शरीर में जब कचरा बढ़ता है तभी वो बढ़ते हैं, इसके अलावा नहीं बढ़ते हैं। तो सबसे पहला स्टेप क्या लेना चाहिए? 1 दिन या 2 दिन खाना बंद कर लो, उपवास कर लो। उपवास करने से खुराक जाना बंद हो जाएगा। गला पकड़ा है, शाम तक आप उपवास करो, शाम तक खुल जाएगा, अपने आप खुल जाएगा, आपको दवाई लेने की जरूरत नहीं है। हाँ, और मैं कई बार बोलता हूँ एक छोटी सी कहावत, हाँ, सर्दी हो गई है, जुकाम हो गया है, दवाई लाओगे तो 5 दिन में ठीक होगे, और नहीं लाओगे तो 3 दिन में ठीक हो जाओगे। क्यों? क्योंकि दवाई नहीं लाओगे तो आपको भूख और प्यास अपने आप शरीर लगाता ही नहीं है, भूख भी नहीं लगती है, प्यास भी नहीं लगती है, शरीर सिग्नल ही नहीं देती है, और भूख प्यास कम हो जाती है, हम खाना कम कर देते हैं, बंद कर लेते हैं, अपने आप ठीक हो जाते हैं। तो ये छोटा इसी बात को ध्यान में रखिए। अच्छा, अब कच्चा खाने वाले को ये समस्याएं बढ़ती है, कई लोगों को। तो इसीलिए बढ़ती है कि कच्चा में हम क्या करते हैं, ज्यादा मीठे फल खा लेते हैं, पके हुए ज्यादा खा लेते हैं, सड़े हुए ज्यादा खा लेते हैं। तो आप सड़ा हुआ खाओगे तो शरीर में कचरा बढ़ेगा, तो कफ होगा, सर्दी होगी, हाँ, आगे और बढ़ेगा। तो पहले तो मीठी चीजें, स्वाद में मीठी, वो कम खाइए, ठीक है। अच्छा, अब सीजन बदल रही है, तो सीजन बदली है तो आपको मीठी चीज में से ताकत मिलती है, तो अभी ऐसी मीठी चीज खानी है जो कफ न करे, जैसे कि खजूर है। ये होली तक खजूर, होली के समय पे खजूर खाने की ये परंपरा इसीलिए रही है कि आप खजूर खाइए, आपको कफ बढ़ेगा नहीं, शरीर में ताकत रहेगा। आप मीठे फल खाओगे तो कफ करेंगे, तो अभी मीठे फल छोड़ दो और इसकी जगह आप खजूर चालू करो, शहद खा लो, हनी खा लो, मधुमक्खी का मध खाइए, तो वो चीजें शरीर में कफ नहीं करती है, ठीक है। अच्छा, कई चीजें ऐसी है जो गर्म प्रकृति है, तो वो भी साथ में खाया करो। हाँ, तो एक गर्म प्रकृति के साथ कफ न करे ऐसी मीठी चीजें आप बढ़ा दीजिए, या तो 1-2 दिन उपवास कर लीजिए, और खाने में अब ध्यान रखिए। हाँ, कुदरत जो सीजन में जो चीज हमारे लिए ले आती है उसी को ही हमको खाना चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो अभी ये जो मौसम चेंज हो रही है उसके टाइम आपको संभालना है, खाने पीने में जरूरत से ज्यादा नहीं खाना है, चबा चबा के खाना है, ये खास ध्यान रखना है। चबा के खाने से आधी बीमारी आती ही नहीं, आधी बीमारी का सॉल्यूशन सिर्फ चबा चबा के खाने का ही है, ये खास ध्यान रखो। हाँ, भूख है तो खाओ, भूख नहीं है तो मत खाओ। बिना भूख का भोजन और बिना प्यास का पानी दोनों जहर समान है, ये आपको ध्यान रखना है। दूसरा एक प्रश्न है, મારી પત્નીને ભૂખ્યા પેટે સવારમાં પેટમાં બળતરા અને ગેસની તકલીફ દૂર કરવાનો ઈલાજ બતાવશો, હાલ એનીમાં સવાર સાંજ લે છે। तो यहाँ ये भाई बहन बोल रहे कि उनकी पत्नी को सुबह में जब भूखे पेट होती है तो पेट में बलतरा होती है और गैस की तकलीफ होती है, और एनिमा सुबह शाम 2 टाइम लेती है, तो उनकी समस्या का समाधान दीजिए। अब सुबह में हम जब भूखे रहते हैं तो पेट में ये बलतरा होती है, तो इसका मतलब है आपके पेट में सुबह में एसिड आ रहा है। अच्छा, अब यहाँ समस्या क्या है वो बेसिक समझना है। आपने रात का खाना खा लिया था, रात का खाना हम खा के सो जाते हैं, पूरी रात पाचन हो जाता है। पाचन का मतलब खुराक में से जो शक्ति लेनी है शरीर को, काम की चीजें वो ले ली है, आपके खून में पहुंच गई है, आपके खून में जरूरत जितनी शक्ति खून में रहती है, बाकी स्टोरेज हो जाती है लीवर में। लीवर हमारा गोडाउन है। अच्छा, सुबह में हमारा लीवर भरा पड़ा है, एनर्जी भरी पड़ी है, बैटरी फुल्ली चार्ज है, तो सुबह में भूख लगनी चाहिए नहीं। लेकिन हमको सुबह में भूख लग जाती है, तो ये भूख लगाती है आपकी बायो क्लॉक। आपने शरीर को हैबिट डाली हुई है, वो समय पे
शरीर को भूख लगा रही है। क्यों? टाइम पे खाते रहोगे तो समय पे भूख लगेगी। तो ये समय वाली जो भूख है वो आपके स्टमक में एसिड ले आता है, समय हो जाता है इसलिए। तो वो आपको सुबह सुबह में एक प्रॉब्लम करता है। तो आपको क्या करना है, सुबह में भूख लग जाए पानी पी लेना है। आपको धीरे धीरे सुबह में लगने वाली भूख को बंद करना है। ज्यादा एसिडिटी हो रही है तो मीठे फल खा लेना है, मीठे रस पी लेने हैं, लेकिन खुराक नहीं खाना है। हाँ, थोड़ा समय आगे पीछे करना है। शरीर को समय के साथ भूख नहीं लगनी चाहिए। समय के साथ भूख लगेगी तो आपके शरीर में से समस्याएं नहीं जाएगी, क्योंकि आपको भूख लगेगी, आप खाते रहोगे, शरीर को जरूरत होगी नहीं और बीमारी आएगी। तो इससे बचना है। तो सुबह सुबह में आपको ये खास ध्यान रखना है, क्योंकि आप नहीं खाओगे जठर में एसिड आ जाएगा, बर्तरा करेगा, गैस भी करेगा, सब कुछ करेगा। तो आप सुबह में पानी पिया करो। नहीं सहन हो पाए तो आप मीठे रस ले सकते हो साथ में एसिडिटी कम करने के लिए, लेकिन समय की भूख को बंद करो। जो लोग एसिडिटी वाले हैं वो एनडीएस करते हैं, उन लोगों को शुरू में मैं बोलता हूं कि वो खट्टे फल मत खाए। खट्टा खाने से और एसिडिटी तेज होती है, बढ़ती है। वजन उतारने के लिए अब खट्टा खाना जरूरी है, लेकिन आप खट्टा खाओ और एसिड बढ़ जाए, एसिडिटी बढ़ जाए, तो आप और परेशान हो जाओगे, ज्यादा दिक्कत में आ जाओगे। तो एनडीएस करने वाले पित्त प्रकृति वाले को मीठे फल खाने चाहिए, खट्टे नहीं खाने चाहिए। और पहले तो समय वाली जो भूख लग रही है, शरीर में जठर में जो समय के साथ एसिड आ रहा है, उसको बंद करना जरूरी है। ये इसी दिन 2070 में गुजरात अहमदाबाद में लकुलिश योगा यूनिवर्सिटी है, वहाँ गुजरात योग उत्सव का प्रोग्राम चल रहा था। वहाँ हमारा एक योगाहार का स्टॉल लगा हुआ था, लोगों को योगाहार समझाने के लिए। तो उस टाइम बाबा रामदेव के जो असिस्टेंट है डॉक्टर जयदीप आर्य और शिषपाल जी, गुजरात के प्रभारी जो है मेन, तो वो सब हमारे स्टॉल पे आए थे। वो पुरानी यादें हमको वापिस याद आई। और जो लकुलिश यूनिवर्सिटी के चंद्र सिंह झाला साहब है, वो भी हमारे स्टॉल की मुलाकात पे आए थे। तो ये पुरानी यादें हमको वापस आ सकी, तो आज मैं आपके साथ वो शेयर कर रहा हूँ। उपयोगी प्रोडक्ट में हम आज देख रहे हैं रसायन चूर्ण। मार्केट में रसायन चूर्ण मिल रहा है। उसमें 3 चीजें होती है, गिलोय, गोखरू और आंवला। ये तीनों को रसायन बोला है आयुर्वेद ने। ये तीनों रसायन मतलब सारी बीमारी की जड़ ये 3 उपयोग करने से चली जाती है। ठीक है। तो रसायनवटी क्या है कि आयुर्वेद की दवाई बनाने वाली सारी कंपनियां रसायनवटी बनाएगी। क्यों? क्योंकि वो ऐसी अद्भुत औषधि है कि किसी भी प्रकार की बीमारी हो आप उनको दे दो, उनके चेहरे पे चमक वापस आ जाएगी। क्यों? क्योंकि बीमारी के कारण चेहरे पे चमक था ही नहीं, तो चमक चली गई है, उसको वापस लानी है, तो ये रसायन चूर्ण वो दे दो, तो वो काम चालू कर देगा। तो कैसे करता है? तो गिलोय जो है वो त्रिदोष नाशक है। शरीर में बीमारी आती है कफ पित्त वायु से, कफ पित्त वायु को कम करने का काम गिलोय करती है। गोखरू आपकी किडनी अच्छी करती है, मतलब आपकी खून की फिल्ट्रेशन अच्छा करता है, कचरा अच्छी तरह बाहर निकालने का काम संभाल लेता है। और आंवला है वो आपके शरीर में इकट्ठा हुए कचरे, हाँ, खून में कचरा है, आंतों में कचरा है या ऑर्गन में जहां भी कचरा है, उसको तोड़ तोड़ के बाहर निकालने का काम आंवला करता है। तो ये 3 चीज ऐसी है, ये रसायन बोले है और मेन औषधियां है जिसको रसायन बोलते हैं आयुर्वेद। हमने क्या किया कि गिलोय, गोखरू, आंवला के साथ में हमने तुलसी और अश्वगंधा भी डाल दिया। तो तुलसी भी त्रिदोष नाशक है और अश्वगंधा ताकत देती है। तो जो लोग बीमार है, 3-4 प्रकार की बीमारी है, उन लोगों को ये रसायन चूर्ण लेने से शरीर में ताकत भी मिल जाती है, अश्वगंधा आ जाएगी तो एनर्जी ज्यादा मिलती है। गिलोय और तुलसी दोनों इकट्ठा होते हैं तो त्रिदोष को जल्दी से बाहर निकाल देते हैं। तो हमारा जो रसायन चूर्ण है उसमें गिलोय, गोखरू, आंवला, तुलसी और अश्वगंधा सब चीज इकट्ठा करके हमने बनाया है। तो ये किसी भी प्रकार की बीमारी वाला पेशेंट ले सकता है। इसका इस्तेमाल ऐसे करना है कि सुबह सुबह में 1 चम्मच रसायन चूर्ण लेना है और साथ में इसके अंदर
शहद या ऑर्गेनिक गौर जो देसी गुड़ बोलते हैं वो, या तो खजूर की सिरप, सिरप लेनी है। तो जो लोग शहद नहीं खाते हैं, जैन लोग, तो वो खजूर की सिरप ले ले या देसी गुड़ का सिरप ले ले, जिसको काकवी बोलते हैं। तो 1 चम्मच चूर्ण और 1 चम्मच ये मिक्स करके, जैसे च्यवनप्राश चाटते हो इसी तरह सुबह सुबह में आप चाट सकते हो। तो ये लेने से शरीर में कफ, पित्त और वायु आता नहीं, और आया है तो उसको बैलेंस करने का काम करता है। ये सारी प्रकार की बीमारी वाले ये प्रयोग कर सकते हैं, ये प्रोडक्ट उपयोग कर सकते हैं। बड़े लोग हैं 1-1 चम्मच ले, बच्चे हैं तो आधी और 5 चम्मच उसको इस्तेमाल करनी है, ज्यादा नहीं लेनी है, क्योंकि ये ज्यादा लेने से फिर गर्म प्रकृति करती है, थोड़ी गर्मी करने के चांसेस रहते हैं। तो जो लोग गर्म प्रकृति वाले हैं वो थोड़ा कंट्रोल में ले। लेकिन ये रसायन चूर्ण ये अद्भुत प्रोडक्ट है, ये उपयोगी प्रोडक्ट है, हमारे पास अवेलेबल है, आप मंगवा सकते हो हमारे पास से। काम की बातें में कड़वा सत्य यही है, पूरी दुनिया का ध्यान रखने वाला भगवान की देखभाल के लिए मंदिर में कैमरे और ताले लगाने पड़ते हैं। तो यहाँ ये इसीलिए लगाने पड़ते हैं क्योंकि वहाँ भगवान भी सेफ नहीं है, उसकी भी सेफ्टी नहीं है। तो जो भगवान पूरी दुनिया का संभाल रखता हो, ध्यान रखता हो, वो खुद कैमरे और ताले से बंद करना पड़ता है। तो यहाँ हमको ये यहाँ समझना क्या है, मैं मंदिर का विरोधी नहीं हूँ, मैं मंदिर को एक प्रतीक मानता हूँ, और आपको मंदिर में जाके आपको ऊपर वाले को याद करना है, और आपको जब दर्शन करते हो तो आप 2 हाथ जोड़ते हो भगवान के सामने और अपनी आंखें बंद करते हो। भगवान को हमको देखना नहीं है, हमको आंख बंद करके हमको भगवान को अपनी अंदर देखना है। तो आप घर बैठे भी भगवान का दर्शन कर सकते हो, मंदिर में जाके भी कर सकते हो। जो लोग भगवान को देख नहीं सकते मन की शक्ति से, उनको मंदिर में जाके देखना पड़ता है। तो आप घर बैठे भी अपने आप को देख सकते हो, मंदिर में जाके भी अपने आप को। तो अंदर किसको देखना है? तो अपनी आत्मा को। और इसीलिए हमारे शास्त्रों ने आत्मा ही परमात्मा बोला है। आपका आत्मा ही परमात्मा का स्वरूप है। आप आत्मा को अच्छी जगह में रखिए। आप मंदिर को अच्छा स्वच्छ रखते हो, क्लीन रखते हो, तो हमारे शरीर जिसके अंदर आपका आत्मा रहता है, जो भगवान का अंश है, वो शरीर भी साफ सुथरा रहना चाहिए। वो गंदा रखोगे तो आत्मा भी गंदी परिस्थिति में रहेगा, और आत्मा जब गंदी परिस्थिति में रहेगा तो आपके जीवन में कभी शांति नहीं आ सकती। कभी आत्मा अशांत रहेगा तो शरीर भी अशांत रहेगा, पूरा जीवन अशांत रहेगा। तो शरीर को स्वच्छ रखने के लिए 3 टाइम मत खाइए, समय पे उपवास करते रहिए। उपवास का ऊपर वाले के पास वास करना, यही तो उपवास है। तो आपके आत्मा को अंदर रहने की जो जगह है वो साफ होने का मौका उपवास में ही मिलता है। इसीलिए हम हर रोज 1 टाइम आपको उपवास करने के लिए बोल रहे हैं। मजदूरी करो तो खाइए, ज्यादा मत खा करिए, ठीक है। हमारी शिविरें निःशुल्क चालू हो चुकी है। तो यहाँ ये 7 तारीख को अहमदाबाद में होने वाली है, और इसके बाद के दूसरे रविवार को, जिसमें तारीख आएगी 7 के पीछे, वो है 14 तारीख। तो 14 तारीख को गांधीनगर में शिविर लगेगी। तो ये अहमदाबाद और गांधीनगर दोनों शिविर की डेटें हैं, तो आप उसमें हिस्सा ले सकते हो। गांधीनगर की शिविर का टाइम रहेगा दोपहर 2 से 5, और अहमदाबाद की शिविर का टाइम रहेगा सुबह 9 से 12। ठीक है, तो आप वो लाभ लीजिए। अहमदाबाद के आसपास रहते हो तो, या आपके पहचान वाले रहते हो तो उसको बोलिए कि वो जाए, शिविर अटेंड करे। अभी हम भोजन नहीं करा रहे, इसीलिए सेमिनार फ्री रहते हैं, और इसमें सेमिनार अटेंड करने वाले को स्पिरुलिना फ्री मिलेगी। जो लोग रविवार के सेमिनार अटेंड नहीं कर सकते हैं, वो लोग रूटीन डे मंडे टू सैटरडे हमारे सेंटर पे आ सकते हैं। 4 से 6 का 2 घंटे का भी सेमिनार अटेंड कर सकते हैं। तो योगाहार मतलब योग शास्त्रों के हिसाब से ही आहार, योग शास्त्र यही बोल रहा है, कुदरत को समझ लो, यही तो योग बोल रहा है। तो शरीर की सफाई कैसे रखनी है, शरीर को सही खुराक कैसे देना है, और सावधानी क्या रखनी है, बस ये 8 मुद्दे ही तो योगाहार के मेन पॉइंट हैं।
छोटे बड़े और सबके लिए, हाँ, बुजुर्ग हो, बड़े हो, बीमार हो, नहीं बीमार हो, तंदुरुस्त हो, सबके लिए योगाहार काम की बातें ही करता है। और उसको ध्यान में रख के जियोगे तो समस्याएं आएगी ही नहीं। योगाहार की किट है, वो सारे शरीर की काम की सब चीज इकट्ठा करके हमने पूरी बनाई है। आप वो भी हमारे पास से मंगवा सकते हो। ई बुक अवेलेबल है, योगाहार की बुक भी अवेलेबल है, वो खास पढ़ने लायक है, गुजराती में है। अमेजोन किंडल पे भी अवेलेबल है। जो लोग पढ़ सकते हैं वो एक बार पढ़े, या तो हमारे यूट्यूब के वीडियोस देख ले। अच्छी खाने की चीजें के लिए आप फूड विथ लाइफ योगा नाम की हमारी दूसरी चैनल पे जा सकते हो, और वहां आप अच्छी अच्छी चीज देख के बनाओ, खाइए और खिलाइए। और ये छोटा सा मैसेज आप कहीं भी कुछ प्रिंट करवा के कर रहे हो तो इसमें शामिल कीजिए। कल दोबारा दूसरे प्रश्नों के साथ मिलेंगे, तब तक नमस्कार।